वीडियो डाले थे क्या हमारी? अरे तो बहन चो उसमें मेरे कितने टिकट डाले थे मैंने, उसमें एक भी नहीं डाले यार आपने वीडियो। एक तो डाल दीजिए। ओह माय गॉड नाइस वीडियो। और उसकी भी डाल रखी है बहन को सिंगिंग वाली जो है, उसमें नंगा आ रहा हूँ मैं मस्त। भाई यार मेरी मेरी सब मज़े लेने मेरे पता है, आए मेरे सब मज़े लेने पता है। साले बोले नंगा इनको डर रही है, गांड फट रही है पानी में आने से, कूद रहा हूँ फिर मना कर रहा हूँ भाई, क्या क्या वीडियो डाल दिया। तेरे से ज़्यादा तो मैं ही नंगा घूम रहा था। हो गए चलें? चलेंगे ना, क्या बोलते हो? वही तो मोमेंट है लाइफ का, उसके बाद तो कुछ भी नहीं है अपने पास। भाई हम आज कोठानूर में पहुँच गए और यहाँ ठंडी वाली बारिश हो रही है, तो हम जा नहीं सकते हैं। देख रहे हो यार बारिश कितनी भयंकर वाली बारिश हो रही है। काफ़ी और दोस्त भी खड़े हैं वहाँ पे। मैं शूट करने के लिए और हम बारिश में शूट करेंगे। कोई नहीं रोक सकता भाई, बारिश में शूट कर रहा हूँ आज। ऐसे ही मैंने सोचा थोड़ा सा बारिश का भी मज़ा लिया जाए। उसका तो क्या ही बिगड़ने वाला है कि नहीं, लेकिन ये है कि मैंने सोचा कि भाई तुम्हें बेंगलोर का अच्छे से दर्शन कराते हैं। तो ये बेंगलोर पानी भर चुका है रोड के ऊपर, हल्का हल्का था।
तेज हो गई उल्टा बारिश। तेज तो होगी ना। चले हम लोग हैं। थोड़ी और दूर हो गई। पूरा अंकल जी ने मज़ा दिला दिया। अब लगेगी वीडियो बनाने वाले। लोग देखेंगे जो आप लोग कुछ कंटेंट तो डालो, मतलब कुछ फैमिली रहनी बीच में फैक्ट्स वगैरह। क्या वगैरह।